मैं हूं आपकी होस्ट स्मिता। वेलकम टू बैलेमेज। दोस्तों, अगर मैं आपसे पूछूं कि चाइनीज फूड में आपकी पसंदीदा डिश कौन सी है, तो मुझे यकीन है हम में से बहुत सारे लोग यही कहेंगे कि फ्राइड राइस और नूडल्स। तो चलिए आज के एपिसोड में हम और आप मिलकर बनाते हैं एक पॉपुलर चाइनीज डिश, वेजिटेबल फ्राइड राइस। वेज फ्राइड राइस हम बना रहे 3 से 4 लोगों के लिए। इसके लिए हम लेंगे 1.5 कप लॉन्ग ग्रेन बासमती चावल। ये वजन में 300 ग्राम है। चावल को हमने 3-4 बार पानी से अच्छी तरह से धो लिया है। इसके बाद हमने इसे लगभग आधा घंटे के लिए पानी में सोख करके रखा है। सब्जियों में हम लेंगे आधा कप लंबाई में कटा हुआ पत्ता गोभी। ये वजन में 50 ग्राम है। 1 कप लंबाई में कटी हुई शिमला मिर्च 80 ग्राम। आधा कप लंबाई में कटा हुआ गाजर, ये वजन में 50 ग्राम है। आधा कप हरा प्याज, इसे भी हमने लंबाई में काट लिया है। ये वजन में 50 ग्राम है। आधा कप हरे प्याज की पत्तियां, ये वजन में 25 ग्राम है। 1.5 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, 1.5 टीस्पून सोया सॉस, 1 मैगी सीजनिंग क्यूब। इसकी जगह पर आप आधा टीस्पून अजीनोमोटो या MSG इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा टीस्पून दरदरा कुटी हुई काली मिर्च। अगर आपके पास सफेद मिर्च अवेलेबल है तो आप इसकी जगह पर सफेद मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। स्वादानुसार नमक और कुकिंग ऑयल। सबसे पहले हम चावल पकाएंगे। चावल पकाने के लिए एक भगोने में मैंने भीगे हुए चावल डाल दिए हैं। ये 1.5 कप चावल लिए थे हमने, इसलिए इसे पकाने के लिए हमने इसमें 3 कप पानी डाला है। हम चावल एब्सॉर्प्शन मेथड से पकाने वाले हैं। इसमें हम डालेंगे 1 टीस्पून नमक। फ्राइड राइस बनाते वक्त हम कुछ सॉसेस का इस्तेमाल करेंगे। वो सॉसेस में थोड़ा नमक होता है, इसलिए हम यहाँ पे सिर्फ 1 टीस्पून नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद आइए डाल देते हैं 1 टीस्पून तेल। तेल डालने से चावल खुले खुले पकते हैं। दोस्तों, जैसे कि मैंने कहा, हम ये चावल एब्सॉर्प्शन मेथड से पकाने वाले हैं। चावल हम 2 तरीकों से पका सकते हैं। पहली मेथड है कुक एंड ड्रेन। इसमें हम चावल पकाते वक्त चावल की क्वांटिटी से 5-6 गुना पानी ज्यादा डाल देते हैं। जैसे ही चावल पक जाता है हम एक्स्ट्रा पानी ड्रेन कर लेते हैं। ज्यादातर मेरे बिरयानी के वीडियो में आप देख सकते हैं मैंने कुक एंड ड्रेन मेथड का इस्तेमाल किया है। और ये जो मेथड है वो है एब्सॉर्प्शन मेथड। इसमें हम चावल की दुगना क्वांटिटी का पानी डालकर इस पानी को चावल में पूरी तरह से एब्सॉर्ब होने देंगे, इसलिए ये मेथड है एब्सॉर्प्शन मेथड। मध्यम आंच पर पानी में एक उबाल आ गया है। अब हम आंच धीमी करेंगे। चावल को ढककर अपनी ही स्टीम में पकने देंगे। हम इस एब्सॉर्प्शन मेथड में चावल को पूरी तरह से पकाएंगे। धीमी आंच पर चावल को हमने ढककर लगभग 10 मिनट तक पकाया है। आइए ढक्कन खोलकर देख लेते हैं। वाह, देखा दोस्तों आपने कितनी अच्छी तरह से चावल पक गया है। पके हुए चावल को फ्लफ करने के लिए हमेशा एक फोक का इस्तेमाल करें और हल्के हाथ से इसे फ्लफ करें ताकि चावल का दाना टूट ना जाए। इसने पूरी तरह से पानी एब्सॉर्ब कर लिया है। अब हम गैस बंद कर लेंगे और चावल को एक बड़ी सी थाली में निकालकर फैला देंगे। चावल पूरी तरह से ठंडे हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे सोया सॉस। 2 फोक की सहायता से हम इस सॉस को चावल के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, वैसे तो सब्जियों के साथ सोया सॉस डाल के आप चावल में मिक्स कर सकते हैं, पर चावल में पहले से ही सोया सॉस मिला के बाद में इसे स्टर फ्राई करना मुझे अच्छा लगता है। एक तो ऐसा करने से सॉस अच्छी तरह से चावल के हर दाने के साथ मिक्स हो जाता है। कभी आप ये फ्राइड राइस मेरे इस तरीके से ट्राई करके जरूर देखें। चलिए दोस्तों, हमारी सारी तैयारी हो गई है। अब हम फ्राइड राइस बनाना शुरू करते हैं। चाइनीज और लोहे की कढ़ाई यानी कि आयरन वोक, ये एक क्लासिक कॉम्बिनेशन है। तो मैंने यहाँ लोहे की कढ़ाई ली है। इसमें हम तेज आंच पर 3 टेबलस्पून तेल गरम करेंगे। चाइनीज हमेशा मध्यम से तेज आंच पर बनाया जाता है।
तेल गरम हो गया है, हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे भून लेते हैं। दोस्तों, इंडो चाइनीज फूड बनाते वक्त प्रिपरेशन स्टेप्स ज्यादा होते हैं और कुकिंग टाइम उतना ही कम लगता है, इसलिए पहले सारी तैयारी कर ले, जैसे कि सब्जी काटना, अदरक लहसुन का पेस्ट बनाना, सॉसेस को हैंडी रखें और बस कुछ मिनटों में ही आपकी इंडो चाइनीज डिश तैयार हो जाती है। लगभग 2 से 3 मिनट में यह अदरक लहसुन हल्का ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें सारी सब्जियां डालकर स्टर फ्राई करेंगे। गाजर डाल देंगे, हरा प्याज, शिमला मिर्च, गोभी और हरे प्याज की थोड़ी पत्तियां डाल देंगे। इन सारी सब्जियों को हम बस 2 मिनट तक स्टर फ्राई करेंगे। आज हम तेज ही रखेंगे। दोस्तों, इंडो चाइनीज फूड बनाते वक्त ये बात का हमेशा ध्यान रखें कि सब्जियों को बहुत ज्यादा ना पकाएं। सब्जियों में एक हल्का क्रंच रहने दें, तभी वो खाने में अच्छी लगती है। और दोस्तों, ये जो सब्जियां हमने लंबाई में काटी है ना, इस वेजिटेबल कट को कुलिनरी आर्ट में जूलियंस कहते हैं। चाइनीज डिशेस में सब्जियों के जूलियंस देखना काफी अच्छा लगता है ना? सब्जियों को हमने 2 मिनट तक पकाया है। ये हल्का सॉफ्ट हो गई है, पर फिर भी इसमें एक क्रंच मेंटेन्ड है। अब हम इसमें डालेंगे मैगी सीजनिंग क्यूब। इस सीजनिंग क्यूब को हमने दरदरा कूट लिया है और डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर। दोस्तों, हम फ्राइड राइस में नमक अंत में डाल देंगे, क्योंकि इस सीजनिंग क्यूब में भी नमक होता है, तो इसीलिए डिश को फिनिश करते वक्त अगर जरूरत पड़े तो हम इसमें नमक डाल देंगे। काली मिर्च पाउडर अच्छे से मिक्स हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे चावल। अब हम आंच मध्यम रखेंगे और 2 फोक्स की सहायता से चावल को कुछ इस तरह से मिक्स करेंगे। ऐसा करने से चावल के दाने टूटते नहीं हैं। दोस्तों, वैसे भी हमारा चावल पूरी तरह से पका हुआ है, इसे सिर्फ मिक्स करना है। ये हमारा चावल मिक्स हो गया है। हमारा फ्राइड राइस बिल्कुल तैयार है। इसे गैस से उतार लेंगे और गरम गरम सर्व कर लेंगे। दोस्तों, ये गर्मा गर्म फ्राइड राइस आप टोमेटो केचप या फिर शेजवान चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो इस बारिश में ये फ्राइड राइस घर पर जरूर बनाइए और आपका फीडबैक हमें बताइए इस वीडियो के नीचे कमेंट करके। हमें आशा है आपको आज का हमारा रेसिपी वीडियो जरूर पसंद आया होगा, तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। ऐसे ही इंटरेस्टिंग स्ट्रीट फूड रेसिपीज जानने के लिए हमारी स्ट्रीट फूड की प्लेलिस्ट चेक करना ना भूलें। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अभी इस वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और साइड में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक करना भूलिएगा मत। हमारे रेसिपीज के नोटिफिकेशंस और चैनल के रेगुलर अपडेट्स इसके जरिए आपको मिलते रहेंगे। So subscribe now and until next time, keep watching, enjoy cooking. Bye bye.